मोहन माझी सरकार दयाकोरी तो निद भांगिनी 7 मास हो गला निद भांगिनी गुरुंडुची सरकार तो नुआ सरकार 7 मास छुआ सरकार जहां सबू देखा जाउछि किंतु आखि बंद अच्छी न देखिला भलिया होउचंती 7 जनवरी 8:26 PM राति रे पिपिली रे कोन चली टिके देखंती एटी जूम करके देखा राति 8:26 मंगलवार 7 तारीख गूगल टाइम जनवरी 2025 देखु मोहन माझी सरकार वर्तमान डेलांगा पिपिल मान्यवर एवं पुरी सांसद देखु राति अधरे इलीगल माइनिंग चलची इलीगली बाली उठाउची भाई टे जूम करके देखाओ पिपिली रे कौन चलीची टिके मान्यवर मुख्यमंत्री वर्तमान मोहन माझी देखंतु तांको सरकार रे कौन चलीची एठी कौन चलीची देखंतु डेलांगा पिपिली निर्वाचन मंडली रो वोटर माने मध्य देखंतु एठी कौन चलीची राति अधर एठी भलो की देखाओ ट्रक लाइन लाइन जेसीबी लाइन लाइन इलीगली बाली चोरा चालान होउची मोहन माझी सरकार दयाकोरी तो निद भांगिनी 7 मास हो गला निद भांगिनी गुरुंडुची सरकार तो नुआ सरकार 7 मास छुआ सरकार ये देखंतु राति अधरे डेलांग पिपिली निर्वाचन मंडली रे पिपिली ब्लॉक रे कौन चलीची राति अधरे मोर आशा और विश्वास और जवाब रखिबे जो माने देखुचंती देखंतु को सरकार को वोट देइथिले ए भली विधायक को जितेइचंती डेलांग पिपिली निर्वाचन मंडली रे ए भलिया सांसद को जितेइचंती जहां सबू देखा जाउछि किंतु आखि बंद अच्छी न देखिला भलिया होउचंती देखंतु केमिति ट्रक रे जाउछि देखंतु राति अधरे इलीगल माइनिंग चलीची मोर निवेदन रहिबो माननीय मुख्यमंत्री मोहन माझी को मोर आशा और विश्वास निद भांगिबो टिके दया करी आप ध्यान दिंतु मु ओडिशावासी देखंतु डेलांगा पिपिली निर्वाचन मंडली रे राति अधरे कौन चलीची जवाब आपण माने रखिबे।